नमस्कार मित्रों, आशा करते हैं कि आप लोग अच्छे स्वस्थ और तंदुरुस्त हो गए। अगर आप अपन बच्चों को कोल्ड कफ सिरप दे रहे हैं तो हो जाए सावधान, क्योंकि आपके बच्चों की जा सकती है जान। हाल ही में आप लोग सुने होंगे कि मध्य प्रदेश, राजस्थान में लगभग 18 बच्चों की मृत्यु हो गई कोल्ड कफ सिरप पीने से। और जिसने भी ये प्रिस्क्राइब किए थे डॉक्टर पर पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया और आगे की जांच की जा रही है। बता दें कि डॉक्टर प्रवीण सोनी एक जाने माने बाल विशेषज्ञ हैं जो सरकारी हॉस्पिटल में काम करते हैं और उनका एक खुद का एक प्राइवेट क्लिनिक है जो बच्चों के आने पर वह प्रिस्क्राइब करते हैं कोल्ड कफ सिरप को, जो कि ये कोल्ड कफ सिरप काफी घातक साबित हुआ। इसमें केमिकल काफी अधिक मात्रा में पाया गया, जो कि इसमें 48.1% डाइएथाइलिन ग्लाइकोल पाया गया, जो कि 0% 1% होना चाहिए। बता दें कि ये कोल्ड कफ सिरप पीने के बाद बच्चों में धीरे धीरे सर्दी, जुकाम, बुखार आदि की समस्या उत्पन्न हुआ, जो कि वापस परिजनों ने डॉक्टर प्रवीण सोनी के पास गए। डॉक्टर प्रवीण सोनी ने वापस से कोल्ड कफ सिरप लेने का सुझाव दिया और आगे चल के इन सबका तबीयत और भी ज्यादा बिगड़ने लगा। सांस लेने में दिक्कत हुआ और किडनी फेल, बाथरूम में आदि में समस्या उत्पन्न होने पर बच्चों की आगे धीरे धीरे मृत्यु हो गई। बता देंगे केंद्र सरकार ने गाइडलाइन जारी करके बताया कि अगर 2 साल से कम उम्र के बच्चे हैं तो कोल्ड कफ सिरप, अदर भी कोल्ड कफ सिरप ना पिए, क्योंकि बच्चों के लिए खतरनाक साबित हो सकता है। और ज्यादा से ज्यादा हो सके तो घरेलू नुस्खे का भी इस्तेमाल करें और ज्यादा से ज्यादा हो सके तो बच्चों की देखभाल करें, सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और जो भी गलती हुआ हमें बताएं। मैं ज्यादा से ज्यादा उसे सुधार करने की कोशिश करूंगा। धन्यवाद।